नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर। और चैनल पर अगर आप पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था, एनबीएस की टाइपिंग थी हमारी 13 दिसंबर को। और मैंने बताया था कि इंडिया में कि कहीं से किसी भी स्टेट से आपने जो नवोदय विद्यालय समिति जेएसए का अगर आपने फॉर्म भरा था तो उसका जो टाइपिंग था वो एक ही सेंटर पर होती है, जो नोएडा का सेक्टर 62। ठीक है, तो उसी में मेरी भी टाइपिंग हुई। 13 दिसंबर था और शिफ्ट मेरी थी 3rd। तो पैसेज सिंपल था क्योंकि मैं यहाँ से जो सोच के गया था कि काफ़ी टिपिकल आएगा, जो कुछ स्पेशल वर्ड आएंगे। ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं था। इससे सिंपल कुछ नहीं हो सकता है। बहुत सिंपल पैसेज था, आप समझ सकते हैं। अगर दिया है तो आप लोगों को पता होगा। मैं अपनी शिफ्ट की बात कर रहा हूँ, मेरी शिफ्ट 3rd थी, तो काफ़ी सिंपल पैसेज था। और बस यही था क्योंकि वहाँ पर अलाउड था, बैक स्पेस आप अलाउ कर सकते हैं, तो ये बैक स्पेस भी अलाउ कर सकते हैं, तो चीज़ें सिंपल हो जाती हैं। और उसी तरीके से जो है पैसेज टाइप कर दिया था। और पैसेज क्या था कि उसको कोई लिमिट नहीं था, और जो पैसेज आप टाइप करते जाएंगे आगे चलता जा रहा था। तो फिलहाल में मैं अपना बता दूं, मैंने जो टाइप किया था, शुरुआत में 2 मिनट का टाइप किया था वो वाला पैसेज, उसमें टोटल आया था डिप्रेशन 332, पूरा मैं बता देता हूँ। उसके बाद 10 मिनट का गैप था। 10 मिनट के गैप के बाद जो एक्चुअल जब आपका स्किल टेस्ट होता है वही 10 मिनट का रहता है, तो उसमें मेरा टोटल रहा था, जो की डिप्रेशन टोटल है 2000 प्लस है, कुछ 2000 शायद, कुछ मैं भूल रहा हूँ, 2073 है या 2000 ऐसे ही कुछ है, मतलब 2000 प्लस है और 2100 से कम है। ठीक है, इरर भी कुछ हुए हैं, 4 से 5 इरर मैंने किए हैं, और मतलब जानबूझ कर किए हैं। वैसे हो उस समय भी था, और क्योंकि वहाँ पर बैक स्पेस भी अलाउड था, तो करना चाहें तो हम कर सकते थे। 4-5 जो मैंने इरर किए हैं, फिलहाल मैंने वो सुधारना नहीं चाहा, इसलिए कि स्पीड भी मेंटेन करनी थी। अब वहाँ सब चीज़ें तो दिख नहीं रही थी, तो स्पीड के चक्कर में वो 4-5 मैंने इरर किए हैं। खैर, वो ज़्यादा उसका कोई दिक्कत नहीं होगी, टाइपिंग हो जाएगा, और उसके हिसाब से आप आइडिया लगा सकते हैं। 2000 प्लस की डिप्रेशन टाइप हुए हैं, और जो भी इरर 4-5 रहा है, तब भी 30 वर्ड पर मिनट मांगा गया था, सफिशियंट है, हो जाएगा। और कुछ लोग पूछ रहे थे कि जो चीज़ लिखी थी उसमें कि कोई भी इरर नहीं करनी है, ऐसा कुछ नहीं है। इरर आप कर सकते हैं। आप प्रीवियस इसका रिजल्ट देख सकते हैं, जो इसका आप उसमें देखेंगे दोनों स्पीड दिए हैं, ग्रोस स्पीड और नेट स्पीड। बहुत से स्टूडेंट हैं जिनका ग्रोस और नेट इक्वल है। ठीक है, ग्रोस और नेट इक्वल का मतलब हो गया कि उन्होंने इरर नहीं की होगी। ठीक है, और बहुत से आप उसमें रिजल्ट देखेंगे, रिजल्ट में पूरा लिस्ट में जब आप देखेंगे, ग्रोस कुछ है और नेट कुछ है, और ग्रोस से जब आप नेट देखेंगे तो कुछ कम है, तो वो कुछ कम किस लिए है, उसी वजह से उसने इरर किए होंगे। तो मैंने वो पूरी लिस्ट देखी थी। मैक्सिमम जो एक स्टूडेंट वहाँ पर क्वालिफाइड था, उसका 97% एक्यूरेसी थी, 3% उतने इरर किए थे, जो मैक्सिमम था। इससे ऊपर उस लिस्ट में कोई कैंडिडेट नहीं मिला। तो मैं यही मान के चल रहा हूँ कि अगर 3% भी इरर करते हैं तो आप क्वालिफाइड यहाँ पर हो जाएंगे। ठीक है, अगर आपने लिस्ट नहीं देखी, आप देख लीजिएगा, वहाँ पर जो मैक्सिमम एक स्टूडेंट वहाँ पर मिला था, उसका जो इरर था 3%। ठीक है, तो इरर कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं कि 100% एक्यूरेसी के साथ आपको करनी है। ठीक है, तो फिलहाल में टाइपिंग मेरे हिसाब से हो जाएगा, टाइपिंग में कुछ नहीं है, बाकी देखते हैं क्या होता है। तो यही सब चीज़ें थी, और जो चीज़ें थी मैंने आपको बता दी, कि डिप्रेशन बता ही दिया। ठीक है, पैसे सिंपल था वो भी मैंने आपको बता दिया। और इरर का आप टेंशन ना लें, अगर कम इरर होने चाहिए, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा आपने इरर कर दिए हैं, जैसे एसएससी वगैरह में अलग अलग होता है, शायद 7% ओबीसी का है, 5% जनरल का इरर कर सकता है। अब जो रिवाइज सर्कुलर जैसे नोटिफिकेशन सीजीएल का आया था, उसमें इरर को 20% इन लोगों ने कर दिया, 20% तक जो है आप कर सकते हैं। तो फिलहाल में यही सब चीज़ें थी, मैंने आपको बता दी। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी आप जो भी पूछना है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।